चल विशाल चल। तो आवाज़ नहीं आ रहा, साउंड प्रूफिंग कर देता है। कौन आएगा देख के बंदा गिल जाएगा। एक उम्र थोड़ी आधा खा के छोड़ ये देगा। ना पूरा गिल जाता है तो। ये जो है क्या बोलते हैं इसको, ये बहुत कमजोर है, इतना वेट का अगर सांप अगर रहे तभी तोड़ता देता है सब। अजगर है तो उतना थोड़ी ताकतवर होता है। वो क्या लगता है अजगर तुम कहा दिया पता है इसमें, वो ऐसे ऐसे घूम जाता है इसमें। इसका लटकने के लिए वो लटकता ही है ना। वो तो छोड़ जैकेट पर सब कुछ बनता है, पता है ना। देख के देख रहा है, आदमियों को गिल सकता है ये। आदमी को नहीं गिल पाएगा।